जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube परिवार में। दोस्तों, अक्सर आप में से काफ़ी सारे दोस्तों के कमेंट मिलते हैं कि हम डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं, तो शुरू करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो मेरे उन सभी युवा साथियों के लिए है जो कि अभी फ्रेशर हैं और डेयरी फार्मिंग बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, या फिर किसी भी तरह की नौकरी कर रहे हैं और नौकरी छोड़कर डेयरी फार्मिंग बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपको अपने सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं चाहता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपके सभी डाउट क्लियर हों, इसलिए हम इस वीडियो को दो तरीके से समझेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि नौकरी या बिज़नेस, और फिर बात करेंगे कि बिज़नेस में डेयरी फार्मिंग बिज़नेस ही क्यों। तो दोस्तों, जब हम मान लीजिए किसी भी बिज़नेस को शुरू करने का सोचते हैं तो हमारे दिमाग में ये सवाल रहता है कि हमें बिज़नेस करना चाहिए या नौकरी करनी चाहिए, या फिर अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो ये सवाल रहता है कि नौकरी छोड़कर मैं बिज़नेस करूं या मैं करूं। तो दोस्तों, इस चीज़ को आप किस तरह से शॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब भी आप मान लीजिए इस तरह के कन्फ्यूज़न में हैं तो आपको खुद का एनालाइज़ करना है, यानी कि खुद को देखना है कि आप किस चीज़ के लिए बने हैं, नौकरी के लिए बने हैं या बिज़नेस के लिए बने हैं। तो इसके लिए दोस्तों, आप किस तरह से अपने आप को एनालाइज़ कर सकते हैं कि आप दोस्तों अपने अंदर की जो खूबियां हैं उन्हें देखिए कि क्या आप अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट को ज़िंदा रखना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों, जॉब अगर आप करते हैं तो वहाँ आपको अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट से, यानी कि आत्मसम्मान से कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा, यानी कि समझौता करना ही पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप नौकरी करते हैं तो दोस्तों, इसमें आपको हमेशा अपने ऊपर के बॉस की माननी पड़ेगी, चाहे नौकरी आपकी 10,000 महीने की है, चाहे 50,000 महीने की है या 1,00,000 महीने की है। वहाँ आपको वही करना पड़ेगा जो आपको ऑर्डर मिलेगा। अगर आपका दिमाग में कुछ नए आइडियाज़ आ रहे हैं तो वहाँ वो आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपके सपने लिमिटेड हैं, आपकी सोच है वो एक लिमिटेड है, तो वहाँ आप नौकरी कर सकते हैं, क्योंकि नौकरी में हमें एक लिमिटेड काम ही करना होता है। और इसके अलावा दोस्तों, अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं तो आप अपने अंदर देखिए कि क्या आपका दिमाग एक चीज़ को 10 तरीके से सोच सकता है। क्या किसी समस्या का समाधान आप कितनी जल्दी से जल्दी निकाल सकते हैं। किसी समस्या के समाधान के तौर पर आप 10 समाधान निकाल सकते हैं क्या। तो इस तरीके से अगर आप सोचते हैं कि आपके दिमाग में नए नए आइडियाज़ आते हैं, आप उन्हें इम्प्लीमेंट कर पाते हैं, आपके अंदर पेशेंस हैं, आपके अंदर समस्याओं से लड़ने की हिम्मत है, तो आप बिज़नेस कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप सामने वाले यानी कि कस्टमर की ज़रूरतों को समझकर उसके अनुसार काम कर सकते हैं, उन्हें किस तरह से अच्छी सुविधा दे सकते हैं, तो वो चीज़ें अगर आप समझ सकते हैं तो आप बिज़नेस कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, बिज़नेस में आपका जो दिमाग है वो क्रिएटिव होना चाहिए, नए नए आइडियाज़ अप्लाई करने आने चाहिए। ये दोनों चीज़ अलग अलग हैं, जॉब अलग है, बिज़नेस अलग है। हर एक बंदा जॉब नहीं कर सकता, हर एक बंदा बिज़नेस नहीं कर सकता। तो इस तरीके से आप अपने अंदर फाइंड कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं कि आप बिज़नेस कर सकते हैं या फिर जॉब कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर हमने बिज़नेस करना है तो डेयरी फार्मिंग बिज़नेस ही क्यों। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने डेयरी फार्मिंग बिज़नेस से जुड़ने का सोचा है तो आपको अपने ऊपर गर्व होना चाहिए, क्योंकि जो किसान है वो इस देश के सबसे गरीब से गरीब इंसान से लेकर अमीर से अमीर इंसान का पेट भरता है, और ये एक गर्व की बात है। इसलिए जब भी अगर आप किसान हैं या फिर किसान से जुड़े हुए कोई भी काम कर रहे हैं तो आपको अपने ऊपर गर्व होना चाहिए। अब बात करते हैं कि डेयरी फार्मिंग बिज़नेस ही क्यों। तो दोस्तों, जो किसान से जुड़े हुए प्रोडक्ट हैं, ये मेरा मानना है कि जो अनाज है या दूध है, जो भी चीज़ें हैं जो किसान पैदा करता है,
वो कोई और पैदा नहीं कर सकता। और इन चीज़ों की डिमांड हमेशा रहेगी। जब तक ये दुनिया है इन चीज़ों की डिमांड कम नहीं होगी, बढ़ती ही जाएगी। इसलिए किसान से जुड़ा हुआ कोई भी काम अगर आप करते हैं तो उसमें आपके कामयाब होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। हाँ, हम आज के टाइम में अगर उसमें चैलेंज हो सकते हैं, लेकिन इस काम को अगर आप अपने मेहनत के साथ, अपनी क्रिएटिविटी के साथ शुरू करते हैं और अपने मैनेजमेंट स्किल्स के साथ अगर इसको आगे बढ़ाते हैं तो इस काम में आप ज़रूर कामयाब होंगे दोस्तों। क्योंकि इसमें क्या है कि जब आप डेयरी फार्मिंग शुरू करते हैं तो हमें प्रोडक्ट के रूप में क्या मिलता है, दूध। और दूध से आगे दोस्तों हम सैकड़ों चीज़ें बना सकते हैं। अब यहाँ सोचिए कि दूध जब हमें मिलता है तो उससे आगे 100 तरह के बिज़नेस करने का हमें रास्ता और मिलता है। इसलिए डेयरी फार्मिंग जो बिज़नेस है वो अपने साथ अपार संभावनाएं लेके आता है दूसरे बिज़नेस करने की। बस आप में क्षमता होनी चाहिए, आप में वो गट्स होने चाहिए कि आप इस बिज़नेस को कहाँ तक कर सकते हैं। दोस्तों, डेयरी फार्मिंग बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है कि इसकी डिमांड कभी भी कम नहीं होगी। जो दूध है इसकी डिमांड कभी कम नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों आज के टाइम में जो 90% दूध है वो नकली दूध है या अशुद्ध दूध है। अगर आप अपना एक टारगेट बनाकर ईमानदारी से शुद्धता के साथ काम करते हैं, अपने कस्टमर की ज़रूरतों को समझकर उनकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, उनकी लाइफ में वैल्यू एडिशन करते हैं, तो आप निश्चित ही प्रॉफिट कमाएंगे। दोस्तों, इसके साथ डेयरी फार्मिंग या किसान से जुड़े हुए किसी भी काम को करने का ये फ़ायदा है कि आप अपने देश की जो जनता है उसके स्वास्थ्य को बेहतर कर सकते हैं, उन्हें अच्छे और शुद्ध प्रोडक्ट देकर, और अपना और अपने परिवार का भी स्वास्थ्य बेहतर कर सकते हैं। और आज के टाइम में जो इंसान स्वस्थ है वो सबसे अमीर है, क्योंकि आज के टाइम में इतनी ज़्यादा मिलावटी चीज़ें हैं जो हमारे खाने पीने की हैं, उनमें से 90% चीज़ें मिलावटी हैं। तो उन चीज़ों को खा खा कर हम बीमार हो रहे हैं। और अगर आपके पास अच्छा स्वास्थ्य नहीं है तो आपके पास जितना भी पैसा है वो किसी काम का नहीं है। और अगर आप स्वस्थ हैं तो आप इस दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं। ये सबसे बड़ा फ़ायदा है किसान से जुड़े हुए किसी भी बिज़नेस को करने का। तो दोस्तों, अगर आप डेयरी फार्मिंग बिज़नेस में आना चाहते हैं तो बिल्कुल आइए, इसको एक अच्छे तरीके से प्रॉपर नॉलेज लेकर शुरू कीजिए, अच्छी मैनेजमेंट के साथ शुरू कीजिए, पेशेंस से शुरू कीजिए। आप इसमें ज़रूर सक्सेस होंगे। चाहे आप एक भैंस से शुरू कीजिए, चाहे 10 से कीजिए, चाहे 100 से कीजिए, इसमें छोटा बड़ा कुछ नहीं है। अगर आप अच्छे से मैनेज करके चलेंगे तो आप हर एक लेवल पर प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आपके साथी, युवा साथी, किसान साथी कोई भी इस तरीके का बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं तो उनके साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करें, ताकि किसी न किसी भाई को इस वीडियो से मदद मिल सके। और दोस्तों, इसके अलावा डेयरी फार्मिंग से जुड़ा हुआ अगर आपका कोई और सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं आपके हर एक सवाल का जवाब दूंगा। अगर किसी सवाल पर वीडियो बनाने की ज़रूरत हुई तो वो भी मैं बनाऊंगा। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।